हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर मनदीप आपके अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर मनदीप नॉलेज में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन लेके आया हूं। इस मेडिसिन का यूज़ हम हर तरह से कर सकते हैं, हर डिजीज़ में इसका यूज़ किया जा सकता है। दोस्तों, ये जो मेडिसिन है ये हमें आयुष मंत्रालय ने दी है, जिसका नाम है आयुष कवाथ। दोस्तों, इसमें जो मेडिसिन जो इसमें इंग्रेडिएंट्स यूज़ हो रहे हैं दोस्तों, ये हमें मोस्टली हम अपने घरों में यूज़ करते ही हैं। जैसे इसमें सबसे पहले जो आ जाता है तुलसी आ जाता है, उसके बाद दालचीनी आ जाता है, सौंठ आ जाती है, काली मिर्च आ जाती है। ये चारों चीज़ें मोस्टली हम घरों में आम मिलती हैं और हम आम यूज़ भी करते हैं। दोस्तों, इनका बहुत ही अच्छा इफेक्ट है और ये सारी जितनी भी ये चारों के चारों जितने भी ये मेडिसिन हैं सारी ये एंटी ऑक्सीडेंट्स हैं और उसके बाद इनको एंटी बैक्टीरियल इनका एक्शन है और एंटी वायरल एक्शन है। हर तरह से ये काम करते हैं। सबसे ज़्यादा जो ये काम करती हैं ये अपने रेस्पिरेटरी डिजीज़ पे सबसे ज़्यादा काम करते हैं, यानी कि जो हमें सर्दी खांसी जुकाम कोई भी हमें अगर प्रॉब्लम आती है तो उसमें सबसे ज़्यादा हम घरों में यही यूज़ करते हैं और ये सबसे ज़्यादा इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं चारों की चारों चीज़ें। और इसका और भी बहुत अच्छे अच्छे इफेक्ट हैं, जैसे एंटी एजिंग होगी और उसके बाद इनका जितना स्किन प्रोटेक्टिव है और डायबिटीज़ जो होती है टाइप 1 टाइप 2 उसमें भी ये काफ़ी यूज़फुल हैं ये सारी चारों की चारों मेडिसिन। दोस्तों, इस कवाथ का सबसे ज़्यादा यूज़ तो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए करा जाता है। जैसे आजकल जो बता रहे हैं कोविड-19 के लिए सबसे बढ़िया जो मेडिसिन है यही बताई गई है आयुष मंत्रालय के द्वारा, आयुष कवाथ, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बार बार कहा जाता है इम्यूनिटी को बूस्ट करो। और जितने भी आपके जो कोविड-19 के जितने भी सिम्टम्स है, जैसे सर्दी खांसी जुकाम बुखार, ये सारे इनको सभी को पहले ही रोका जाए। इसके रोकथाम के लिए हमें इम्यूनिटी को बूस्ट करना पड़ेगा। इम्यूनिटी बूस्टर सबसे बेस्ट यही माना गया है और ये आम घर में हम यूज़ भी करते हैं और हर जगह हमें अवेलेबल हो जाती है। इसलिए इसको यूज़ ज़रूर करें और इसको घर में ही आप प्रिपेयर करें और अपना डेली का इसका काढ़ा बना के पिएं। ये आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। और जैसे भी आप कोई भी किसी भी तरह की जिसको शुगर की प्रॉब्लम है या अस्थमा की प्रॉब्लम है और उसके बाद एक्नीज आती हैं और पेट की प्रॉब्लम्स हैं, डाइजेशन की प्रॉब्लम्स रहती हैं, तो उनके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन हैं ये चारों की चारों, सबसे ज़्यादा यूज़ होती हैं हमारे पास। तो चलिए दोस्तों, अब आपको हम इसको बताते हैं कि इसका कैसे हमने इसको बनाना है, इसके क्या इंग्रेडिएंट्स हैं और इनको कितनी मात्रा में हमने लिया है बनाने के लिए। आप जितनी भी मर्जी मात्रा में आप ले सकते हैं, तो आपको हम ये बता रहे हैं। दोस्तों, मैं फिर से वही कहूँगा कि मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कर दिया करें, शेयर ज़रूर कर दिया करें, कमेंट ज़रूर कर दिया करें और मेहनत को जाया मत जाने दें और इसको शेयर जरूर करें चैनल को। थैंक यू सो मच। दोस्तों, सबसे पहले हमने लिया है तुलसी पंचांग 50 ग्राम, जिसमें फल फूल पत्ते तना सब चीज़ें आ जाती हैं। और उसके बाद लिया दालचीनी 50 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, काली मिर्च 50 ग्राम और ये सभी आयुष कवाथ के कंटेंट्स हैं। एक बार फिर से देख लें। ये हमने सभी को खरल में इकट्ठा कर लिया और इसको दरदरा कूटना है। ये देखिए, हम खरल में इसको कूट रहे हैं अच्छी तरह से। ये देखिए, अब हमने काली मिर्च और सौंठ भी डाल दी है। ये देखिए दोस्तों, हमने जो लास्ट में हमें जो कवाथ प्राप्त हुआ है ये ऐसे हुआ है, ज़्यादा हमने कुटाई नहीं की है, इसको थोड़ा दरदरा ही कूटा है। ये देखें आप दोस्तों। अब इसकी जो डोज बताई गई है कवाथ 10 ग्राम के आप सैशे बना लें और इसको 1 गिलास पानी में गर्म करना है। जब तक गिलास आधा बच जाए तो इसको आप छान कर पी लें। और इसमें आप स्वाद के अनुसार गुड़ और हनी भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि शहद आप टेस्ट के अनुसार ऐड करें।